हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताऊंगा कि अगर आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, अभी हमारे पास यहां पर एक कॉल जो है वो यहां पर आ रहा है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। लेकिन हमारे पास यहां पर कोई भी साउंड जो है वो यहां पर देखने को नहीं मिलता है, यानी कि आवाज़ देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसा क्यों होता है? अगर आप किसी भी वीडियो को भी प्ले करेंगे तो उसके अंदर भी आपको यहाँ पर साउंड जो है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम यहाँ पर कोई भी म्यूजिक भी जो है वो यहाँ पर प्ले करते हैं तो यहाँ पर ये म्यूजिक जो है यहाँ पर प्ले तो हो रहा है, लेकिन हमें यहाँ पर साउंड जो है वो यहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा है। तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी को स्टेप बाय स्टेप जो है इसी के बारे में बताने वाले हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने फोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर की तरफ आना है। ऊपर की तरफ आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। एंड अगर आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो सबसे ऊपर में आपको सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है साउंड। जिस तरह से हम यहाँ पर जो है वो यहाँ पर साउंड सर्च कर रहे हैं, जैसे ही आप यहाँ पर साउंड लिख करके सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर चेक करना है कि ये सभी जो है वो यहाँ पर ऑन है कि ऑफ है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, हमारे फोन के अंदर जो है वो यहाँ पर ये साउंड सब जो है वो यहाँ पर ऑफ है, जिसके वजह से यहाँ पर कोई भी जो है हमें कॉल कर रहा है या फिर कोई भी वीडियो हम यहाँ पर प्ले करते हैं या फिर म्यूजिक प्ले करते हैं तो हमारा आवाज़ जो है वो यहाँ पर सुनाई नहीं देता है। तो आपको क्या करना है, मीडिया को जो आपको यहाँ पर फुल कर देना है। इस तरह से आप फुल कर देंगे, उसके बाद आपको रिंगटोन को भी जो है इस तरह से फुल कर देंगे। उसके बाद कोई भी आपको कॉल करेगा तो आपको यहाँ पर सुनाई देगा, या फिर कोई भी अगर आप यहाँ पर म्यूजिक प्ले करेंगे या फिर कोई भी अगर आप यहाँ पर वीडियो प्ले करेंगे तो आपको इस वीडियो के अंदर जो है आवाज़ सुनाई देगा, जैसा कि आप यहाँ पर सुन सकते हैं। सो दोस्तों, इस तरह से आप यहाँ पर इस प्रॉब्लम को जो है बहुत ही इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। सो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप हमारी इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम आप सभी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय दोस्तों।